प्रेमी एक समय की बात है, एक हरिराम नाम को मजदूर हो, हरिराम के घराली को नाम राम को रियो राजी के था। दो लड़का हा, बड़े लड़के को नाम प्रमोद, छोटे को नाम पंकज। तो आगे मजदूरी आदमी छे जे प्रजा के परिवार को पालन पोषण करया करतो, तो के बहे एक माँ एक कर्मचारी की बात है। के कर है कुन जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे, कुन जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे, कुन जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे, कुन जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे, पिता को दर्द कौन जाने, बिस्तर में छुप छुप रोवे क्यों। सुने सको तो आज सुनाऊं एक कहानी खास, सुने सको तो आज सुनाऊं एक कहानी खास, दो बेटा ने छोट चली गई माता राम के पास, दो बेटा ने छोट चली कोई माता राम के पास, अरे दिन भर माई टाबरी आए घर में रहे उदास, दिन भर माई टाबरी आए घर में रहे उदास, ओ घर में रहे उदास, टाबरिया के ओते छाने हो, अरे टाबरिया के ओले छाने बाबल आप खोवे, यो बाबल आप खोवे, सको तो आज सुनाऊं एक कहानी खास, दो बेटा ने छोड़ चली गई माता राम के पास, भी अरे के घड़ी खत्म हो जाए, दिन भर में टाबरिया घर में रहे उदास, बड़ोड़ो टाबर 4 साल को, छोटकी टाबर 2 साल को, मां के मना टाबर तो उदास ही रहे, दिन भर में टाबरिया घर में रहे में उदास, टाबरिया के ओल छाने बाबल आपो, भी अरे की अति मजबूरी के घराली याद आवे, एक लोग घर तो बट्टाबना के सामने रो भी नहीं सके। समय चाल तो गयो प्रेमियों, बाप खत्म हो जाए तो माँ टाबर ने बिकट टट्टी पेशा पाड़ ले, बापों को नहीं पाली जाओ, लेकिन माँ खत्म हो जाने तो बाप बहुत दूर पाले जाओ। समय चलता चलता के वे है, अरे मायड़ बन के वो बाबल बेटा का लाड लड़ावे, मायड़ बन के वो बाबल बेटा का लाड लड़ावे, बेटा के लाड लड़ावे, अरे दिन भर माई करे मजूरी बेटा पटवा जावे, दिन भर माई करे मजूरी बेटा पटवा जावे, पहली रोटी के बेटा ने बची खुशी खुद खावे, पहली रोटी के बेटा ने बची खुशी खुद खावे, बची खुशी खुद खावे, लून मिर्च सो रोटी खावे बेटा ने दूध पिलावे, लून मिर्च से रोटी खावे बेटा ने दूध पिलावे, ओ बेटा ने दूध पिलावे, दर्द की बात बाबल रे की
घर में छुप छुप रोवे ओ गुण जाने दिल के पिता को इस घर में छुप छुप रोवे गुण जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे ओ गुण जाने दर्द पिता को इस घर में छुप छुप रोवे मायड़ बन की बो बाबल बेटा का लाड लेडावे दिन भर माई करे मजदूरी बेटा पड़बो जावे पहली रोटी दे बेटा न बची खुची खुद खावे प्रेमियो माँ बाप कताई गरीबो खान में रोटी नहीं हुए तो आप भूखा रह जा चेजे पर काम करके पर आपके टाबरा ने एक मिनट भी भूखा को नरेन दे कताई गरीब माँ बाप हो प्रेमियों चाहे रुपया कोई कुनु शिर करना पड़े एक सौ को नोट भी नहीं है तो कोई कुनु पांच हजार रुपया शिर कर की भी अर्जिया दीपावली है तो आपके बेटी बेटा ने ड्रेस ला के दी सौ को नोट ही को नहीं लोने मिल सो रोटी खावे बेटा ने लाड लडावे दर्द की बात वो बाबल किन ने बात बतावे कुन जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप समय चाल तो गयो चाल तो गयो टाबरा की उम्र बड़ोड़े की 15 साल हो जाए छोटकी की 13 साल हो जाए तो के बे है अरे उम्र होई तेरा 15 की बाबल बात बतावे उम्र होई तेरा 15 की बाबल बात बतावे ओ बाबल बात बतावे दुनिया ने ना पढ़ा सकूं आ आगे गरीबी आवे दुनिया ने ना पढ़ा सकूं क्या बोलो बेटा कौन सोयो बाबल को साथ निभावे बोलो बेटा को सोयो बाबल को साथ निभावे बाबल को साथ निभावे छोटो बोलो छोटो पढ़ाई को अरे छोटो बोलो छोटो पढ़ाई क्यों बाबल घबरावे तू क्यों बाबल घबरावे कौन जाने दर्द पिता को बगड़ो बेटो 15 साल को छोटकिए बेटो 13 साल को हो जाए वो यू बूढ़ो जाए शरीर थक जाए थोड़ा चेजे पर तो दोनों ने भूला की कहने लगे उम्र हो ये 13-15 की बाबल बात बतावे दोना ने ना पढ़ा सकूं आगे गरीबी आवे देखो बेटा मेरे को ना तो धन को नहीं आती मजदूरी भी को नहीं होवे कि मैं दोना ने पढ़ा सकूं तारा मु एक जन ने पढ़ाई छोड़नी पड़सी एक जनो ही पड़सी और एक ने मेरे मजदूरी पर चालनो पड़सी बोलो बेटा कौन सो यो बाबल को साथ निभावे तारा मैं पड़सी कौन सो और मेरे साथ मजदूरी कौन सो करसी जब छोट के बेटे को नाम पंकज बोखने लगे बोले पिताजी दोनों टाबर बहुत होशियारा पढ़ाई भाई जी पढ़ने मत तारा साथ छोटो बोलियो छोटो पढ़ाई क्यों बाबल घबरावे पुण जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे पिताजी मैं पढ़ाई छोड़ दे हूँ भाई जी पढ़ने हैं तो छोट के भाई तो मजदूरी करे और बड़ोड़ो भाई पढ़ने जा है आगे के बह अरे छोटो भाई करे मजदूरी अपने भाई के ताई छोटो भाई करे मजदूरी अपने भाई के ताई अपने भाई के ताई रोज सवेरे बाबल के संग ईट बना बसाई रोज सवेरे बाबल के संग ईट बना बसाई भाग खुल गया पी बाबल का हरदम प्रथम आई भाग खुल गया पी बाबल का हरदम प्रथम आई हरदम प्रथम आई अखबारा में नाम छप्यो जद दुनिया जल पड़ जाई अखबारा में नाम छप्यो जद दुनिया जल पड़ जाई दुनिया जल पड़ जाए तहसीलदार बड़ो बबल को होवे कुण जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे कुण जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप
बिस्तर में छुप छुप रोवे छोटो कमावे छोटो भाई करे मजदूरी बड़े भाई के ताई बड़ोड़ो पट माने जाए रोज सवेरे बाबल के संग एक बना बा जाई भाग खुल गया भी बाबल का अर्दम प्रथम आई वो टाबर तुप होशियार हो क्लास में भी पहलो स्थान स्कूल में भी पहलो स्थान तहसील में भी पहलो स्थान और जिले में भी पहलो स्थान और डिग्री कर ले है आरएस को कंपटीशन दियो तहसीलदार बनो टाबरियो और तहसीलदार की पोस्ट मिल जाए तहसीलदार बनो टाबरियो नाम बाबल को होवे लोग चर्चा करने लगे कह रही हो गरीब आदमी हो आज रियो को बेटो और तहसीलदार अधिकारी बन गए एक ही गरीबी भी दूर हो जैसी और ये का बाग खुल गा भगवान समय पलट दे ना कद पलट दे लोग चर्चा करने लग रहे प्रेमियों दूर डूटी आवे है तो वो हरियो बड़े बेटे प्रमोद ने बुला के कहना को देख बेटा तू ड्यूटी पर जाए मेरे बूढ़े शरीर को भरोसों को नहीं वो कद जवाब दे दे पर एक निवेदन है मेरो तू तेरे भाई छोट के ने भूल मत जाई तू आज अधिकारी बने हो तो एक कारण बने ही और यदि मजदूरी नहीं करतो तो तू अधिकारी को नहीं बनतो इसलिए वो मजदूर रहे हैं और तन पढ़ाए हैं तू अधिकारी बने हैं इन कदे एक सागे अन्याय मत करी कह लगे पिताजी आओ या करे के मैं दोनों भाई एक भाटेड़े गुदड़े में सोया करता लिपट की मैं बात बोल थोड़ी जैसी संतोष मना की प्रेमियों दूस शहर में ड्यूटी अब है छोटके भाई पके तो प्रमोदियो हो और तहसीलदार बनता ही सारा साहब साहब करे लगा जना स्थिति चेंज होगी बिकी मानसिक स्थिति चेंज होगी भूल गो न तो गया बाद में आपके बाप ने भाई ने फोन करियो न दस को नोट भेजो करजाड़ा रोजे ना घर में लेकिन अब वो अरियो रुपया चुकावे कैसे कन्ना हो ही कौन मजदूरी भी कम हो लगी और वो एक शहर में एक लड़की से प्रेम करके अरबी के सागे शादी कर शादी करे तो सासर वाला पूछ वाला के तारे परिवार मिलाओ जना देखियो आप लोग बाहर बाप तो बई तो ही फाटेड़ो पजामू एड्या के बेई तो बन ठिया कि अपनी क्यों स्टेज अलग समझने लग गया बस दस को नोट हाथ को नहीं तो बाबा तो भूल गो कह लगे साहब मेरे तो बाप का मैं एक ही संतान ही माँ बाप बचपन में खत्म होगा मेरे न कोई आगे न कोई पाछे एक लो शादी कर लो प्रेमी आदमी क्यों मत करो चैसू पर जब वो कोई बैकाओ करे ने वो जद याद नहीं करे तो गरखा के बड़ो दुख हो बाप बेटो बहुत दुखी हो मैं कि आपने याद ही को नहीं करे ब्याह कर लियो ब्याह तो बड़ो फंक्शन कर लियो फिर भी याद को नहीं करे अब एक दिन करजड़ा घर आया आखी कहना गया रिया पिछा दे मरा देशू देशी नहीं तन बहुत दिन हो गए अता दिन तो दरकन को नहीं आ पर अब तो तेरो बेटो अधिकारी बन गयो अरे 1.5 लाख रुपया तन खावे और ऊपर कामे जगह अरे ये तेरी नीत में खोट है तुम्हारा पैसा देना कौन सा ऊंची नीची बात करे वो अरे यो न तो आके इसके के मेरो बेटो फोन भी को निकल मन 10 को नोट भी भेजियो को मुंडे के तालो आंखिया में आंसू छोटकियो बेटो कहने लगे पिताजी रो मत कोई बात को नहीं फोन ने करी मेरो भाई है मारे खून को रिश्तो है माँ पेट को शीर है एक गुदड़े में लपेट की सोया करा मैं जसू भी नहीं और शहर में समझ जसू तो छोटकियो भाई जठे डूटी बैठे जा है अरबिन कहने लगे रे बेटी का बाप अरे भूल गयो बूटो बाबल तू भूल गयो रे भाई भूल गयो बूटो बाबल ना याद करया तू पढ़ने लायो भोसाई तो ना ने ना याद करया तू पढ़ने लायो भोसाई लायो भोसाई अरे बूटो बाबल याद करे तन जरा शर्म ना आई बूटो बाबल याद करे तन जरा शर्म ना आई ओ जरा शर्म ना आई कर्जा वाला घर में आवे बाबल ने चोर बताई कर्जा वाला घर में आवे बाबल ने चोर बताई ओ बाबल ने चोर बताई बूटो बाबल याद करे
सर में छुप छुप रोवे छोटके भाई के लगे रे बेटी का बाप भूल गयो बूटो बाबल भूल गयो तू भाई अरे भी बाप ने भूल गो जका का हथा का आइटन आई था मिटा को पगा की बेई बे फटड़ी भूल गयो रे बूटो बाबल भूल गयो रे भाई तू दोना ने ना याद करया तू परण लायो बोझाई अरे बेटी का बाप तेरो ब्याह करियो जके दिन तो याद करतो कर्जा वाला घर में आवे बाबल ने चोर बताई जका का पिसा लियड़ा तेरी पढ़ाई पर भी लाग्या पहले भी माँ खत्म हुई माँ की बीमारी पर लाग्या एक टक्को बाप दियो को नहीं गयो बेरोजीना घर में अरे अपन बाप ने चोर बताव है और बूटो बाबल याद करे तू बंगले में सोवे कहला कि रोजीना पिताजी याद करे मेरो बेटो प्रमोद आसी घर मकान भी बना सी कर्जो भी चुका सी रोजिना तने याद करके एक एक आंख में नो नो आंसू जाए तू भी बाप ने भूल गो तू बंगले में सो तन गवर्नमेंट बंगलो दे दियो तू तो भूल गो तर में जना वो अधिकारी भी छोटके भाई डन के कहे मजदूर हो के मन समझावे मैं बड़ो अधिकारी मजदूर हो के मन समझावे अरे शहर बिच में घर बिके मर लेवण की तैयारी शहर बिच में घर बिके मर लेवण की तैयारी अरे लेवण की तैयारी पति पत्नी ने घूमण जाशा खर्च लगे बड़ो भारी पति पत्नी ने घूमण जाशा खर्च लगे भारी खर्च लगे भारी अरे काम करो और पेट भरो क्यों बनता फिरो भिखारी मेरी तरकी सुन छोटकिया मेरी तरकी सुन छोटकिया तने जलन क्यों होवे अरे तने जलन क्यों होवे गुण जाने दर्द पिता को उस घर में छुप छुप रोवे तहसीलदार छोटके ने कहना गयो बोले रे सुने एक मजदूर हो की मन समझाऊ मैं बड़ो अधिकारी चेजे पर जानी 300 रुपया लेनी और मुतहसिल को माल की मन समझा मैं तू तेरे मक्कल ज्यादा मेरे मकम मजदूर हो की मन समझाऊ मैं बड़ो अधिकारी और शहर बीच में घर बिके मारे लेवण की तैयारी बदस के नोट वाली बात भूल जा करोड़ा की बात करने लग जी है बोलो शहर में घर बिके मैं घर कौन लू मैं थाली आई फिर वो करूं मेरे टाबर को नहीं मेरी जिंदगी को नहीं और पति पत्नी दोनों घूमने जैसा खर्चो लग गया थी भारी मैं होटल लोग आई घूमने कौन जाऊं हमारी जिंदगी को नहीं कत्तारी पे लाग सतन बेरो है करोड़ा की बात करे है और काम करो और पेट भरो क्यों बनता फिरो भिखारी चेजे पर जाओ और पेट भरो बा बेटो कहना तन शर्म को नहीं आओ कहना बाप फोन कर दे कहना बेटन फोन कर दे और कहना करे सुने मेरी तरक्की शु तन छुट किया तन जलन क्यों हो मैं तहसीलदार बन गई तेरे बस ते लाग गई तेरे बहुत भी छोटके बाइडो को ऊपर को सांस ऊपर रह जा नीचे को नीचे नीचे रह जा प्रेमियों जब वो छोटके भाई गयो हो जब तो आपके भाई शु मिलने ने गयो का अपनो बड़ो भाई आप पास आगे भी मिलो जना भी कहीं हुई को तो अपनो भाई को नहीं हो तो तहसीलदार है तहसीलदार मिले पाछो मुंडो आपको सो ले की गांव आवे पिताजी ने कहना पिताजी भाई जी के आज छोड़ गए भाई जी ने तो आवंगा और ने 10 को नोट भेजे इतना ने कर्जड़ वाजिया है और ऊंची नीची बात भी है ये ने कहवे है वो अरे यो रोने लग जाए बस कोई चालियो को चोर बता मैं अरे ये तू चोर है तुम्हारा पिसा खाना चाहे तेरे पहले दिन से नींद खराब ही बस कुछ चाले को नहीं
आंखें के मांसवा की जड़ी लाग जाए। जब छोटके बेटो कहने लगे पिताजी रो मत, सेठ तेरा कत्तारी पिया है। सेठ कहने लगे तेरों थोड़ी चूक है। बोले मैं चुकाशु, मेरे कहने रिपिया को नहीं, पर सेठ मत तेरे बंधुआ मजदूर हो के देशो। बोले 15 साल लाग से। बोले 15 लागो चाहे 17 लागो, छोटकियो बेटो मजदूर हो, आपके बाप के कर्जे के बदले और प्रेमियो बिक जा बीवी, बाप को जीदो रो। बाप देखियो आज वो बेटो बिके, एक माँ तेरी गलती, एक ही बेचारे जलिफ की के गलती है, तेरी गलती है। तू जगह देने बिन ने पढ़ा की इन पढ़ा तो एक ही जिंदगी समर गया थी। तो वो रोन न लागो, अरे देखियो आप भी शहर में चाल से भी दुष्ट न समझा सके, क्यों आप खून है प्रेमियों। फाटेड़ी चप्पल, फाटेड़ी धोती, फाटेड़ो छोड़ियो, दाडो बदरियो, सिरका लम्मा बाल ओ लियो चेंज हो रियो। भी ऑफिस में जा है अरियो, ऑफिस में पढ़ने लागो जरा चपड़ा सियो। वो रोक दियो बाबा आगे खटे जाओ। जरा अरियो कहने लागो अठे उतार तहसीलदार, ओ मेरो बेटो। वो चपड़ा से बोलो बाबा कोई कोई बेटो चाहिए, आदमी बहुत गंदो है, बहुत गंदो आदमी। अब भी अरे के आज जरूर प्रश्न आवे, अपन लो बेटो प्रमोद को नहीं अधिकारी भी है, तो डरतो डरतो प्रेमियों बाप बेटे वो डरने लाग जा। डरतो डरतो फिश के करने जा है, वो कर्मचारियों के सागे बैठियो तो कौन लेकर खड़े होके धीरे सी आवाज लगा वे, बेटा प्रमोद बाप ना देख के नीचे ने घूण गाल ले, बोते सिलदा ऊपर नहीं देख नीचे ने घूण गाल ले। और डरतो डरतो कह बेटा प्रमोद और घूण गाल ले, काने नहीं देख। भी ऑफिस के माँ भी तहसीलदार को शाड़ो बाबू हो कलरक हो। वो कहने लगे हो तहसीलदार ने, बोले साहब बाद में एक बूढ़ा सो बाबू खड़े है, तारन कई बार होगी आवाज लगाया, तारे से मिलनो चाहिए तो थे मिलो ने। जना बिन शाले ने के बोले बाबा बाबा कुछ नहीं है, वो मेरे खेत को आड़ी है, रोजिना दारू पीवे, रोजिना 100 रुपये लेना आ जा। और आपके बाप ने कहे है, बोले बाबा मैं आपसे मिलना नहीं चाहता, मेरे पास पैसे बचे कुछ नहीं है, आप शक्ल मत दिखाना दोबारा। प्रेमी अत्ता दिन तो भी यदि है के भरमो, और बेटे की बात काना में सुनी तो आंखें में आंसुओं की जड़ी लाग जाए। इतनी बात सुनी बेटे की बबल की आंखें शिशकी, इतनी बात सुनी बेटे की बबल की आंखें शिशकी, बबल की आंखें शिशकी, आसमान तो डोल गया पैरा की धरती खिसकी, आसमान डोल गया पैरा की धरती खिसकी, सुने बेटे के खुद का काना सुने है, बाबल की आंखें शिश की, आंसू रोकेड़ा ही रोके ने। इतनी बात सुने बेटे की बाबल की आंखें शिश की, आसमान तो डोल गया पैरा की धरती खिस गई, माए बाप तो छोटा लागे अतो बड़ो मत हो। प्रेमियों जका बेटी बेटा आपके माँ बाप ना कमन है, अकल तो कोने भी आदमी यदि थे व्यवहार रखो ने कोई भी सुनता गिनता, यहाँ को अच्छो आदमी नहीं हो। जो को आपके जन्म देनिया को नहीं हो सके, आपके माँ बाप को नहीं हो सके, बूढ़ा आदमी हो सके है भाई, कोई कस आगे। और जे बावली बात भी करे तो
बन बेरो है का पछला की करा बन आप कन्ने बैठ के आके देने कि पिताजी ये बात तारी गलत है या मत करो तो अस्की कैसी के ठीक है यार ओ या करियो रुपया करियो पर प्रेमियों मर्यादाओं आगे जाए को नहीं और जका आदमी कोई तारो सहयोग करना थे देखो वो बहुत अच्छो आदमी देखो कोई इनको स्वार्थ उसके अच्छो आदमी आपके माँ बाप की अवेलना को नहीं करे अरे ये दो बेटा जन्म में घरहाली खत्म होगी एक बेटो बिक जाए एक तहसीलदार बन जाए है आर फिर भी रोटियां को विदान को नहीं इस शरीर ने रोटी देनी पड़े घर आकी लुकी सुकी रोटी मुंडे में लेखे तो एक पड़ोसी आके कहना जी अरिया तेरा छोटकियो बेटो भी सेठ कह रहे तेरा बेटो 5 दिन बीमार है बुखार है वो सेठ बिन दिखाई भी नहीं रोटी भी नहीं खाई और बिन मारियो और तो भी अरे ये के आठा की रोटी छूट जाए है राखरी खड़ी मक्के बताई है हाथा से रोटी छूट गई वो गयो धरण पर लेट हाथा से रोटी छूट गई वो गयो धरण पर लेट ओ गयो धरण पर लेट भूख भाग शादी मिट गई अरे भूख भाग शादी मिट गई आंसू से भर गो पेट भूख भाग गो शादी मिट गई आंसू से भर गो पेट आंसू से भर गो ए राजी तू मने बुला ले अमरापुर में ठेठ ए राजी तू मने बुला ले अमरापुर में ठेठ ओ अमरापुर में ठेठ बाप से बट कर दुनिया में खो बाप से बट कर दुनिया में नाम खून होवे अरे राम खून होवे कुण जाने मर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे आधा से रोटी छूट गई वो गयो धरती पर लेट पड़ोसी आके गयो तेरे बेटे ने मारियो तो भी अरे कब है का पाई का दोषी हां आधा से रोटी छूट गई वो गयो धरण पर लेट भूख भाग सारी मिट गई आंसू से भर गो पेट घराली की स्वर्गवासी पत्नी की फोटो टंग रही बिन गोदी में लेके अरियो रोण में लाग जे है और कहने लागो ए राजी तुम मने बुला ले अमरापुर में ठेठ मेरी इस दुनिया में जीने की इच्छा को नहीं ए राजी तू मने बुला ले अमरापुर में ठेठ बाप से बढ़कर इस दुनिया में राम कौन हो प्रेमी बाप बड़ो इस दुनिया में कोई राम नहीं है पिता घर की छत है पिता घर की छत है पिता घर का प्रकाश है और पिता एक ईश्वर है पिता एक विश्वास है प्रेमियों बाप बने तो भी आदमी के सो आख्या को सो भल रवे तो आपके माँ बाप सो और कदे दगो मत करियो कौन जाने दर्द पिता को बिस्तर में छुप छुप रोवे